हम लोग इस समय एक छोटे से एप्पल ऑर्चिड पे हैं। वो सामने एप्पल देख सकते हो कितने लगे हैं। और अभी हम लोग पेड़ से तुड़वा के लाए हैं फ्रेश एप्पल। ये विक्की है और ये अभी हम लोग एक ग्रीन एप्पल तुड़वा के लाए हैं फ्रेश। ये देखो टेस्ट इसका करते हैं कैसा है। वाह, ग्रीन एप्पल तुड़वा के लाए हैं। ये देखिए फ्रेश एकदम, जो कि अभी एक टूट के गिरा हुआ है एकदम फ्रेश। ये देखो वाह, फ्रेश एप्पल एकदम रेड एप्पल है। तो ये लगे हुए एप्पल पूरे फ्रेश। तो खा रहे हैं यहाँ पे हम लोग बैठे हुए।